Hi guys and welcome back to my channel, and if you guys are new to my channel then welcome. So in today's video I'm going to share with you all my yearly favorites for the year 2020. So I have a lot of makeup products that I want to share it with you all. So without further ado, let's jump right into the products. So I'm going to start with primers, foundations, concealers and all that. Okay, so we are going to start with the skin first, but skin mein sabse pehle I'm going to go over my primers. So we are going to go category wise. So let's start with the primers now. So first I want to talk about this one. It's L'Oreal's Infallible Glow Lock Illuminating Primer. Aapne mujhe is primer kitne baar use karte hue dekha hoga. I absolutely love this primer. Sadly, it's not available in India. It's an illuminating primer. Jab main ye primer apply karti hu, I really love the way my skin feels and looks because it's hydrating. I have an oily skin. Lekin this primer works really well for me. Okay, I don't get oily or my skin does not get greasy or anything like that, and I absolutely love using this primer. Ye primer mujhe zyada maza aata hai use karne mein when I'm using any matte foundation. Like obviously agar mujhe full matte finish chahiye to main ek matte primer apply karungi, lekin kabhi kabhi kuch foundations drying ho sakte hai to uske under I need a primer that is hydrating. To tabhi I really love using this one. And jo foundations hote bahut easily glide on ho jate, bahut acche se unka application hota hai. The second primer I want to talk about is the Marc Jacobs Invisible Undercover Perfecting Coconut Face Primer. Again, I love this primer a lot, and it's again very hydrating. जैसे ये काम करता है exactly ये भी वैसा ही काम करता है, लेकिन ये कैसे ये illuminating वाला, ये like illuminating वाला नहीं, it's more hydrating for the skin. Okay, and again makeup इस पर भी बहुत अच्छा लगता है. In fact मैंने अभी ये वाला ही primer apply किया है. So it's a really nice primer. I love the packaging. It smells good. Okay, it smells really nice. So the third primer I want to quickly talk about is Max Prep Plus Prime, a pore refiner stick. I really love this primer a lot because पहले तो ये ऐसे दिखता है, ठीक है, it comes in this stick format. अगर आपके चेहरे पर okay बहुत textures है, आपके skin पर बहुत textures है, then this is the one that I will highly recommend. आप instantly difference देखेंगे. Especially अगर आप matte foundation apply करते हो तो matte foundation normally आप देखेंगे काफ़ी textures को ना emphasize करते हैं, लेकिन ये जब आप अप्लाई करोगे तो आपकी स्किन है काफ़ी स्मूथ लगती है. तो इसलिए मुझे ये प्राइमर बहुत अच्छा लगता है. एंड ऑल्सो ये आपके पोर्स को, इफ़ यू हैव लाइक लार्ज पोर्स, उसके लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि ये इसे स्मूद आउट कर देता है, ब्लर आउट कर देता है. तो स्किन काफ़ी अच्छी लगती है इस प्राइमर से. सो दिस इज़ वन दैट आई विल हाईली रिकमेंड अगर आपको ऐसे लार्ज पोर्स है या बहुत टेक्स्चर्स है आपके स्किन पर. सो दोज वर आर प्राइमर्स. नाउ आई वॉन्ट टू क्विकली टॉक अबाउट दिस प्रोडक्ट फ्रॉम अनस्तासिया बेवरली हिल्स. इट इज़ देयर लिक्विड ग्लो face highlighter. I have like two shades. This one is peach fizz and this one is oyster. I absolutely love these illuminators. Okay, these are really nice. Or last year like 2020 mein maine like bahut ise use kiya hai. The way I love to use these highlighters is बेसिकली जो हमारा फाउंडेशन रहता है उसके साथ मुझे मिक्स करना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि कभी कभी पहली बात कि जो फाउंडेशन का टेक्सचर तो काफ़ी कभी कभी कुछ फाउंडेशंस का थिक टेक्सचर होता है, तो उसे थिन करने के लिए आई लाइक टू यूज़ दीज इल्यूमिनेटर्स. आई लाइक टू मिक्स दीज इल्यूमिनेटर्स विथ माई फाउंडेशन. ऑल्सो अगर आप इसे अपने फाउंडेशन के साथ मिक्स करते हैं तो सिर्फ कंसिस्टेंसीज की थिन नहीं होती है, लेकिन एक बहुत ही अच्छा ग्लो भी मिलता है, ठीक है. इट हैज़ रियली नाइस ग्लो टू द स्किन एंड दीज आर परफेक्ट फॉर ब्राइड्स. ओके, मैं सिर्फ ना ही अपने लिए इसे यूज़ करती हूँ, मैं अपने ब्राइड्स के लिए, मैं अपने क्लाइंट्स के लिए भी इसे यूज़ करती हूँ. सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट फाउंडेशन. सो आई हैव थ्री फाउंडेशन टू शेयर विथ यू ऑल. दो हाई एंड है और एक ड्रग स्टोर में से है. सो द फर्स्ट वन दैट वी हैव इज हुडा ब्यूटीज फोर फिल्टर फाउंडेशन. आई लव दिस फाउंडेशन बिकॉज इट गिव्स सच गुड कवरेज. बिलीव मी, सिर्फ वन पम्प इज मोर देन इनाफ. मैंने ये काफ़ी अपनी वीडियोज़ में भी बोला है, यू डोंट हैव टू अप्लाई लाइक थ्री फोर पम्प्स ऑफ दिस फाउंडेशन. जस्ट लाइक वन और मैक्सिमम टू पम्प्स इज मोर देन इनाफ एंड इट इज़ लाइक अ फुल कवरेज फाउंडेशन. अगर आपके चेहरे पर रेडनेस है या एक्ने मार्क्स हैं, देन दिस इज द वन दैट आई विल हाईली रिकमेंड. आई नो इसमें सेंट है, काफ़ी लोगों को इरिटेशन होती है, लेकिन
इट्स अमेजिंग. सिर्फ इसका मुझे एक ही पार्ट पसंद नहीं कि कभी कभी एक्सट्रीम ड्राइंग हो जाता है, जो आपके जो लाइन्स होते हैं उससे वो एम्फोसाइज करता है, टेक्स्चर्स को एम्फोसाइज करता है. तो सिर्फ वही चीज़ मुझे पसंद नहीं, लेकिन उसके अलावा आई रियली लाइक दिस फाउंडेशन अ लॉट एंड आई रियली एंजॉय यूजिंग दिस फाउंडेशन. अभी जस्ट मैंने रिसेंटली देखा कि हुडा ब्यूटी ने इस फाउंडेशन को रीफॉर्मुलेट किया है, सो आई एम रियली एक्साइटेड टू ट्राई दैट वन एज वेल. एंड इफ यू वॉन्ट गुड पिक्चर्स देन गो फॉर इट, बिकॉज पिक्चर्स में भी ये फाउंडेशन इतना अच्छा लगता है. देयर इज नो फ्लैश बैक, नथिंग, योर स्किन लुक्स एब्सोल्युटली फ्लॉलेस. फोटोग्राफी के लिए दिस इज द बेस्ट फाउंडेशन. सो अगर आप शादी कर रहे हैं और आपको अच्छा कवरेज चाहिए एंड यू वॉन्ट कि आपके जो स्किन है पिक्चर्स में फ्लॉलेस लगे, देन दिस इज द वन टू गो फॉर. द नेक्स्ट फाउंडेशन दैट आई एब्सोल्युटली लव्ड यूजिंग इन 2020 इज फेंटी ब्यूटीज प्रो फिल्टर सॉफ्ट मैट फाउंडेशन. सैडली इसका पम्प टूट गया, पता नहीं कैसे टूट गया, सो नाउ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, बट आई लव दिस फाउंडेशन. अगेन हुडा ब्यूटी की तरह ये फाउंडेशन भी आपके स्किन पर, क्योंकि ये इतना मैट है, ये इतना मैट फाउंडेशन है, तो ये भी हल्का सा आपके स्किन की जो टेक्स्चर है उसको हल्का सा एम्फोसाइज करता है बिकॉज इट इज सो मैट इन फिनिश. बट अगेन इट्स अ लॉन्ग वेयरिंग फाउंडेशन. ये वाला भी लॉन्ग वेयरिंग है हुडा ब्यूटी का एंड पिक्चर्स में भी काफ़ी अच्छा लगता है, गिव्स यू रियली गुड कवरेज. सो आई हैव टू रियली टॉक अबाउट दिस फाउंडेशन फ्रॉम द ड्रग स्टोर. इट इज मेबेलिन्स सुपर स्टे 24 आवर फुल कवरेज फाउंडेशन एंड मैंने इसे ऑलरेडी अपने चैनल पर रिव्यू किया है एंड आई रियली रियली लाइक दिस फाउंडेशन अ लॉट बिकॉज इट गिव्स amazing coverage, looks really good on the skin and it is long wearing, no flashback, nothing, looks good in pictures as well. I really like this foundation a lot. It does not oxidize, nothing. If you have oily skin, you're going to love this foundation. This is a matte foundation and it is oil-free formula and it does not clog your pores and it's really nice. From the drugstore, this is definitely one foundation that I enjoy using. Okay, I enjoy applying this foundation on my skin because it looks really nice. आप इसे apply करेंगे, believe me, आपको लगेगा भी नहीं कि ये drugstore foundation है. It performs literally like a high-end foundation. तो अगर आपकी शादी हो रही है और आप कोई ड्रग स्टोर फाउंडेशन ढूंढ रहे हैं, ये एक फाउंडेशन है जो मैं हाईली रेकमेंड करूंगी ड्रग स्टोर में से. ठीक है, तो अभी कंसीलर्स की बात करते हैं. तो ये जितने भी आप कंसीलर्स देख रहे हो ये सारे मेरे फेवरेट है और मैंने 2020 में हर एक कंसीलर को यूज़ किया है बहुत बार. लेकिन मुझे एक कंसीलर के बारे में आपसे बात करनी है, वो है टू फेस का बॉन्ड दिस वे मल्टी यूज स्कल्पिंग कंसीलर. ये मैंने अभी अप्लाई किया है. दिस इज सच अ ग्रेट कंसीलर गाइज, इट इज एब्सोल्यूटली फैंटास्टिक, इट इज सो हाइड्रेटिंग एंड आपकी जो अंडर आइज है इतने अच्छे लगते हैं, लाइक मेरे अंडर आइज इतने अच्छे लगते हैं ये कंसीलर अप्लाई करने के बाद. एंड इट इज सच अ लाइट वेट प्रोडक्ट. ओके, ऐसा लगता ही नहीं कि कुछ आपने लगाया है, इट इज लाइक लाइट वेट but it gives you like awesome coverage. जो मैंने आपको बोले थे बाकी सब कौन से कंसीलर्स वो भी आपको क्विकली बता दूँ. अगर आप थोड़े बजट में देखना चाहते हैं तो ये वाला मैं आपको रेकमेंड करूँगी, पैक का स्पॉटलाइट रेडी लिक्विड कंसीलर. अगेन फुल कवरेज कंसीलर है, लास्ट रियली लॉन्ग, क्रीज नहीं होता है. हाँ, और ये वाला भी क्रीज नहीं होता है. ठीक है, अगर आप इसे अच्छे से पाउडर के साथ सेट करेंगे तो ये भी क्रीज नहीं होगा. आई जस्ट वॉन्ट टू क्विकली गो थ्रू माई अदर थ्री कंसीलर्स. ये है जुए का एसेंशियल हाई कवरेज लिक्विड कंसीलर, देन टार्ट का शेप टेप कॉन्टोर कंसीलर एंड नार्स का रेडियंट क्रीमी कंसीलर. ये तीनों कंसीलर्स में मुझे बहुत पसंद है. अब बात करते हैं पाउडर्स की, तो इट गोज विदाउट सेइंग मैं इसके बारे में ज़्यादा बात भी नहीं करने वाली हूँ, वो है NYX का हाइड्रा टच पाउडर फाउंडेशन. लिटरली मैं अपने हर एक वीडियो में इसे यूज़ तो करती ही करती हूँ एंड मैंने अभी भी इसे अप्लाई किया है. आई लव दिस पाउडर सो मच, इट्स लाइट वेट, लुक्स रियली गुड ऑन माई स्किन एंड इट मैचेस विथ माई स्किन टोन. अगर आपकी स्किन ऑयली है यू कैन यूज़ दिस, आपकी स्किन ड्राई है यू कैन यूज़ दिस. आपको ज़्यादा इसे अप्लाई नहीं करना है, बहुत ही हल्के से इसे यू नो अप्लाई करना है, लाइक ऐसे सिर्फ हल्का सा ब्रश करना है, दैट्स इट, और कुछ भी नहीं करना है एंड विल सेट योर फाउंडेशन रियली वेल. इसके बारे में भी बात करते हैं, ये है अगेन ड्रग स्टोर का पाउडर एंड इट इज मेबेलिन्स फिट मी लूज पाउडर.
such a lovely, lovely, lovely powder. Maybelline has done a fantastic job with this one. It is such finely milled. It sets my under eye concealer so beautifully. It does not dry my skin out and it looks really nice. And जबकि पोर्स है ठीक है यहाँ पे उसे भी हल्का सा ये से ब्लर कर देता है. और भी दो प्रोडक्ट्स हैं लेकिन वो थोड़े हाई एंड कैटेगरी में आ जाते हैं, ये ड्रग स्टोर कैटेगरी के थे. तो सबसे पहले आई वांट टू टॉक अबाउट कवर एफएक्स का ट्रांसलूसेंट पाउडर. इसे मैं अपने लिए, अपने क्लाइंट्स के लिए भी काफ़ी बार यूज़ कर चुकी हूँ. बहुत ही अच्छा लगता है स्किन पर. अभी भी मैंने अपने अंडर आईज पे इसे अप्लाई किया है. इट्स अ रियली नाइस लाइट वेट फाइनली मिल्ड पाउडर एंड सारे स्किन टोन्स के लिए ये वर्क करता है. नो फ्लैश बैक, नथिंग. इट विल सेट योर फाउंडेशन कंसीलर रियली नाइसली. तो अभी जो दूसरे पाउडर के बारे में बात करना चाहती हूँ वो है प्रेस पाउडर. मैंने अब तक इसका पैकेजिंग संभाल के रखा है. ये है शार्लेट टिलबरी का एयर ब्रश फ्लॉलेस फिनिश पाउडर. सच अ लवली लवली प्रोडक्ट एंड आई लव द पैकेजिंग एज वेल. इट इज़ एक्सपेंसिव पर अभी तो शार्लेट टिलबरी इंडिया में अवेलेबल है तो आप इसे खरीद सकते हैं. अगर आप एक पाउडर देख रहे हैं वो फिनिशिंग टच के लिए ठीक है, देन दिस इज द वन दैट आई विल रेकमेंड. एंड इसे अप्लाई करने के बाद आप देखेंगे आपकी स्किन अगेन कितनी स्मूथ, कितनी ब्यूटिफुल लगती है. और ये भी जो है पोर्स को ना एकदम ब्लर आउट कर देते हैं. और जो आपके टेक्सचर्स है आपके स्किन पर ये इसे एम्फोसाइज नहीं करते. जैसे कुछ पाउडर्स आपके जो टेक्सचर्स होते हैं स्किन पर उसे एम्फोसाइज करते हैं, ये वाला बिल्कुल भी एम्फोसाइज नहीं करता. इनफैक्ट आपकी स्किन काफ़ी स्मूथ लगती है. ये भी जो पाउडर बहुत ही लाइट वेट है, इजिली ब्लेंड हो जाता है स्किन में, बहुत ही स्मूथ पाउडर है. तो अभी मैं बात करूंगी ब्रॉन्जर्स के बारे में. इफ़ यू गाइज डिन नो आई लव ब्रॉन्जर्स गाइज, सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट a bronzer which is from the drugstore and it is a physician's formula butter bronzer. Kaun nahi janta is bronzer ke bare mein, everyone loves this bronzer, everyone raves about this bronzer and believe me ye mera bhi favorite hai. Maine ise abhi apply kiya hai. Smells divine, adds really nice healthy glow to my skin. Love the color of this bronzer because it works really well with my skin tone and it blends beautifully. इसमें एक बहुत हल्का सा शीन है ठीक है, बहुत ही हल्का सा शीन है जो बहुत अच्छा लगता है स्किन पर. तो अगर आपको मैट ब्रॉन्जर्स पसंद नहीं है और वैसे भी ब्रॉन्जर्स पसंद नहीं जिसमें बहुत अननेसेसरी कभी कभी शिमर ऐड कर देते हैं, तो आप ये ब्रॉन्जर यूज़ कर सकते हैं. दिस इज़ वन ब्रॉन्जर दैट आई ऑलवेज रीच आउट फॉर ठीक है. अगर मेरे को फटाफट कहीं जाना है, सिर्फ मैंने अपना बेस कर लिया है, कई बार अगर मैं यहाँ पे भी लाइक यू नो वीडियोस के लिए मुझे और कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ ब्रॉन्जर चाहिए, तो ये एक ब्रॉन्जर है विच आई ऑलवेज रीच आउट फॉर. द नेक्स्ट ब्रॉन्जर दैट आई वांट टू टॉक अबाउट इज द बाम्स टेक होम द ब्रॉन्ज एंटी ऑरेंज ब्रॉन्जर. दिस वन इज इन द शेड थॉमस. अगेन सच अ लवली प्रोडक्ट गाइज, बहुत ही अच्छा ब्रॉन्जर है, बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाता है स्किन में, बहुत ही अच्छा कलर है. दिस इज़ वन मैट ब्रॉन्जर दैट आई थरली इन्जॉय यूजिंग. इस पैलेट के बारे में बात करते हैं क्योंकि हम अभी ब्लशर्स पे जाने वाले हैं, तो मेरे पास बहुत सारे ब्लशर्स तो नहीं है, आई मीन दिखाने के लिए जो मैंने सबसे ज़्यादा यूज़ किए 2020 में. एक ब्लश पैलेट जो मैंने सबसे ज़्यादा 2020 में यूज़ किया है वो है टार्ट का ब्लश बाजार पैलेट. ये लिमिटेड एडिशन था, आई थिंक ये मैंने 2018 में बाय किया था. लेकिन आई लव, एक तो पैकेजिंग बहुत ही अच्छी है लेकिन इसके जो शेड्स है वो पैकेजिंग से भी ज़्यादा अच्छे हैं. और इसे मैंने 2020 में कितना यूज़ किया. अगेन ये सिर्फ मैं अपने लिए नहीं, अपने क्लाइंट्स के लिए भी इसे यूज़ करती हूँ. एंड ये जो कलर्स है बहुत ही सुंदर है, इंडियन स्किन टोन्स पे भी वर्क करते हैं. दीज आर सो पिगमेंटेड, दीज आर एक्सट्रीमली पिगमेंटेड, ब्यूटिफुल टू ब्लेंड एंड दीज आर लॉन्ग वेयरिंग ब्लशर्स. आपने मुझे ट्यूटोरियल्स में देखा होगा मैं काफ़ी बार इस पैलेट को यूज़ करती हूँ. मेरा बस चलते मैं सिर्फ यही यूज़ करती रहूँ. तो जो मेरा सबसे फेवरेट ब्लशर है इसमें से वो है एंजेलिक. आई एब्सोल्यूटली लव दिस कलर. इसे मैंने अभी भी अप्लाई किया है. सो आई एम नॉट गोइंग टू टॉक अबाउट एनी हाईलाइटर एज सच ओके. आई डोंट हैव एनी पर्टिकुलर हाईलाइटर जो मैंने 2020 में बहुत ज़्यादा यूज़ किया टू बी ऑनेस्ट, तो हाईलाइटर्स इसलिए मैंने स्किप कर दिया. Now let's move on to brows. Brows are such an integral part of my makeup routine. Otherwise भी मुझे brows fill करना बहुत अच्छा लगता है. So today I'm going to talk about two brow pencils and one brow palette. तो सबसे पहले eyebrow palette के बारे में बात करते हैं. वो है pack का eyebrow palette. आपको ऐसे चार shades मिलते हैं from light to dark. Lovely, lovely palette, guys. Like,
जब मैं इसे खरीदी थी मुझे ज़्यादा इतने कुछ होप्स नहीं थे, मुझे लगा शायद इतना अच्छी तरीके से ब्लेंड नहीं करेगा, लेकिन वाव आई मस्ट से कि बहुत अच्छी तरीके से ब्लेंड करता है और बहुत ही पिगमेंटेड है एंड इट एक्चुअली गिव्स यू लाइक फुलर लुकिंग ब्राउज़, ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से आपके ब्राउज़ को फिल इन करता है. तो अगर आपके स्पार्स ब्राउज़ हैं और आप पाउडर प्रोडक्ट देख रहे हैं देन दिस इज़ द वन दैट आई विल रिकमेंड एंड इफ़ यू आर अ मेकअप आर्टिस्ट देन अगेन दिस इज़ द वन दैट आई विल रिकमेंड. इसे यूज़ करना बहुत बहुत आसान है. अगर आप बिगनर हैं मेकअप में देन एक बार ट्राई कीजिए, और आप फ्रीलांस किट अपना बना रहे हैं देन डेफिनेटली अपने फ्रीलांस किट में ये रखिए, बिकॉज ये आपको बहुत काम आएगा, बिकॉज इट्स सच अ लवली प्रोडक्ट. तो ये जो दो पाउडर्स हैं मैंने सबसे ज़्यादा यूज़ किए हैं. अदर टू ब्राउ प्रोडक्ट्स दैट आई रियली वांट टू शेयर विथ यू ऑल इज बेनिफिट्स. वन इज गूफ प्रूफ ब्राउ पेंसिल एंड द अदर वन इज प्रिसाइसली माय ब्राउ पेंसिल. अभी मैंने गूफ प्रूफ से अपने ब्राउज को फिल इन किया है. ये जो है प्रिसाइसली माय ब्राउ पेंसिल, ये आपको ज़्यादा नेचुरल लुकिंग ब्राउज देता है एज कम्पेयर टू गूफ प्रूफ ब्राउ पेंसिल. इसका जो इफेक्ट है गूफ प्रूफ ब्राउ पेंसिल का, इट इज़ मोर लाइक जो पोमेड होता है, ब्राउ पोमेड होता है, वैसा इफेक्ट मुझे ऐसा लगता है कि ये देता है. अगर आप कुछ आपको ज़्यादा नेचुरल लुकिंग ब्राउज चाहिए देन दिस इज़ द वन दैट आई विल सजेस्ट. विद इन वन मिनट यू विल बी डन फिलिंग इन योर ब्राउज. इट इज़ सो ईजी टू फिल इन योर ब्राउज विद दीज आईब्राउ pencils. It is quick and easy. So I'm done talking about the brow products and now I'm going to quickly talk about my favorite eye products. Jo ek eye product hai which I absolutely fell in love with, wo hai Urban Decay ka eyeshadow primer portion. It is such a lovely eye primer, guys. My eyeshadows look a lot more vibrant. They're really nicely to the skin. They become really long wearing. Crease नहीं होते हैं. I have used it multiple times and I do see myself repurchasing this product. अब eye primer की तो बात हो गई, अब दो eye shadow palettes के बारे में बात करते हैं. तो सबसे पहले I want to talk about this Huda Beauty Smoky Obsessions eye shadow palette. अभी भी मैंने अपने आँखों पर ये वाला जो color है, ये वाला जो आई शैडो मैंने अप्लाई किया है, आई लव दिस. लाइक हुडा ब्यूटी का ये जो स्मोकी ऑब्सेशंस पैलेट है वन ऑफ माय फेवरेट पैलेट्स है. मुझे स्मोकी आईज करना बहुत अच्छा लगता है एंड आई लव दिस पैलेट फॉर डूइंग स्मोकी आईज. मैट शैडोज जो है वो इतने पिगमेंटेड है, नो फॉल आउट एंड दे ब्लेंड ब्यूटिफुली. और ये जो ब्लैक आई शैडो ये पैलेट का, आई एब्सोल्युटली लव दिस ब्लैक कलर. यू नो कई बार ब्लैक शैडोज they're not very easy to blend, you know, they're not easy to work with, kai bar aise hota hai, lekin ye wala jo black shadow, it's one of those black eyeshadows that it's so easy to work with. The next eyeshadow palette that I want to talk about is Dose of Colors Frankation palette. I love this palette so much, guys. It is a wonderful eyeshadow palette. Let's talk about the packaging first. Packaging is gorgeous. Iske matte eyeshadows are decent, okay, but I love this palette for these glitter shadows, shimmer shadows. These work amazing as toppers, you know, like look at it, like look at these shadows, like so pretty, like. और मैंने इसे काफ़ी यूज़ किया है. ये ऐसा पैलेट है, मैंने सोचा था जब मैंने फर्स्ट टाइम इसे यूज़ किया था एंड आई वाज लाइक आई नीड अ बैकअप ऑफ दिस वन, लाइक आई नीड अ बैकअप ऑफ दिस वन. एज अ टॉपर आप यूज़ करेंगे पूरा आई मेकअप का जो गेम होता है पूरा बदल देता है, यू नो, आपकी आई मेकअप इतनी अच्छी लगती है. रियली हैप्पी टू हैव दिस पैलेट इन माई कलेक्शन. आई डोंट हैव एनीथिंग लाइक दिस palette. So I really wanted to talk about these liquid eyeshadows, guys, because I think they deserve to be in this video. Aur wo hai Usha's ka liquid eyeshadows. I have 4 shades and these are so cheap. These are for like 240 bucks, okay? And iska jo quality hai for 240 rupees, the quality is amazing. Ye aise perform karte hai jaise high end liquid eyeshadows hai. I love the glitter in these liquid shadows. They apply evenly, smoothly, dry down quickly,
no creasing. If you're looking for liquid eyeshadows that are really inexpensive and they perform really well, then these are the ones that I will highly recommend. Okay, jitne bhi mere paas shades hai mujhe sare pasand hai and they look fabulous on the eyes. Ab baat karte hai eyeliners ki. तो यही दो ब्रांड्स के आईलाइनर्स जो लिक्विड आईलाइनर्स हैं मैं यूज़ करते आ रही हूँ ना जाने कब से. तो सबसे पहला जो है वो है मिलानी का स्टे पुट मैट 17 आवर वेयर लिक्विड आईलाइनर. आई लव दिस आईलाइनर, आप लोग भी जानते कि आई लव दिस आईलाइनर. और इसमें मेरे पास कॉफ़ी शेड भी है, लाइक ब्राउन शेड भी और ब्लू कलर भी है मेरे पास. लेकिन सबसे ज़्यादा जो मैंने यूज़ किया वो है ये ब्लैक वाला, विच इज़ कॉल्ड ब्लैक matte. It is super long wearing, it is jet black in color, smooth application, even application, nothing bad to talk about this one. Absolutely love this eyeliner. Mujhe iska brush bhi bahut acha lagta hai because the application becomes really easy. Maine ise review bhi kiya apne channel par, to aap check kar sakte hai review video. The other eyeliner I want to talk about is Sugar's I Want You So Double Matte Eyeliner. This one is in the shade Black Swan. Again, maine ise review kiya apne channel par and you guys know ki I like this eyeliner also a lot. It is a nice black eyeliner, long wearing hai, easily apply hota hai, application even and smooth hai. So yeah, jab main bahar jaati hu either ye मिलानी का आईलाइनर अप्लाई करती हूँ या फिर शुगर का, और अपने ट्यूटोरियल्स में भी आइदर ये अप्लाई करूँगी या ये. आपने मेरे ट्यूटोरियल्स में देखा होगा कि इन दोनों आईलाइनर्स में से ही या लाइक इन दोनों ब्रांड के ही आईलाइनर्स जो है मैं अप्लाई करती हूँ. और मैंने कोई भी आईलाइनर दूसरे जो लिक्विड आईलाइनर है दूसरे ब्रांड में से मैंने इतना तो यूज़ कभी भी नहीं किया एंड अब तक ये चल रहे. इमेजिन लाइक कितना मैं यूज़ करती हूँ और अब तक चल रहे हैं. सो दोस वर द आईलाइनर्स गाइस एंड नाउ आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट माय फेवरेट काजल्स फॉर द ईयर 2020. लेट्स टॉक अबाउट दिस वन. के ब्यूटी का ओनिक्स काजल, लवली काजल. मुझे काफ़ी लोग पूछते हैं कि ये काजल कैसा है, इज इट स्मच प्रूफ, वाटर प्रूफ. इट इज स्मच प्रूफ, इट इज लॉन्ग वेयरिंग, इट इज वाटर प्रूफ. लव दिस काजल, इट इज सुपर ब्लैक इन कलर and it defines your eyes so beautifully. Your eyes look really beautiful with this kohl. The other product that I want to talk about is actually a pencil eyeliner, which is Milani's Stay Put Waterproof Eyeliner. This kohl is very pigmented and great for waterline. ये वाला मैंने अभी अपने waterline पे apply किया है. Super pigmented, very smooth formula. All right, so now I'm going to talk about my most loved, my most favorite and the most repurchased item out of all these makeup products, and शायद आप समझ ही गए होंगे, वो है L'Oreal का Voluminous Lash Paradise Mascara. I freaking love this mascara so much and I always have a backup of this one. It is such a lovely mascara. My lashes look long and voluminous and they curl up really well. तो मेरी आँखें भी ऐसी बड़ी और ऐसे open लगती है and dramatic भी लगती है. Mascara की बात कर ली, now let's talk about false eyelashes. Pack का ये जो 53 number eyelashes है, it's my favorite. ना कि सिर्फ मैं अपने लिए, अपने clients के लिए भी मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स ये नंबर 53 आई लैशेज ही यूज़ करती हूँ. और आप जितने भी मेरे ट्यूटोरियल्स हैं मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स आप देखेंगे कि मैं ये वाले आई लैशेज ही यूज़ करती हूँ. ये मेरा नया वाला पेयर ऑफ आई लैशेज है, ये थोड़ा पुराना वाला है. आई लाइक द शेप ऑफ दीज लैशेज, ओके, दे आर रियली नाइस. दीज आर रीयूजबल, तो आप इसे 8 to 10 टाइम्स ईजिली यूज़ कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आप लैशेज का कैसा ख्याल रखते हैं, ठीक है. दीज आई लैशेज आर एक्सट्रीमली कम्फर्टेबल टू वेयर एंड दे डोंट फील हैवी एट ऑल. ऑब्वियसली आपने कुछ अप्लाई किया है वो आपको फीलिंग तो थोड़ी बहुत तो रहेगी ही, लेकिन कुछ जो आई लैशेज होते हैं जो बहुत ही अनकम्फर्टेबल वाली फीलिंग देते हैं, ये वैसे नहीं है. दीज आर एक्सट्रीमली कम्फर्टेबल टू वेयर. ओके, तो अब बात करते हैं इस वीडियो के सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट के बारे में, वो है लिप कलर्स. आई एम श्योर यू गाइज आर वेटिंग टू नो कि मेरे सबसे फेवरेट लिप कलर्स कौन से रहे हैं 2020 में. बट लेट मी टेल यू दिस थिंग, इट्स रियली डिफिकल्ट. जब लिप कलर्स की बात आती है उससे कट डाउन करना, इट इज सो डिफिकल्ट. बट
आई हैड टू. मुझे ऐसा लगता है कि मैं जो आपको लिप कलर्स बता रहा हूँ ऑब्वियसली वो मेरे फेवरेट तो है ही, लेकिन और भी कितने सारे ऐसे लिप शेड्स है जो मुझे ऐसा लगता है मैं आप वो सारे लिप शेड्स आप सबके साथ शेयर करूँ. लेकिन ऑब्वियसली मुझे आप सभी के साथ वो सारे लिप कलर्स शेयर करने जो मैंने सबसे ज्यादा यूज किए हैं. लेट मी टेल यू दिस थिंग, आई वॉज नेवर अ ग्लॉस पर्सन. आई हैव ऑलवेज बीन अ मैट लिपस्टिक गर्ल. ठीक है, आई लव मैट लिपस्टिक्स एंड आई वॉज नेवर इन टू ग्लॉसेस. बट there is this one gloss that made me a gloss person, you know, and it is strange. And I never ever thought in my entire life ki mujhe ye gloss itna pasand aayega ki main ise itna use karungi and main repurchase ka bhi soch rahi hu. Aur wo hai Fenty Beauty ka gloss bomb. It is such a lovely gloss guys. Yehi gloss maine abhi bhi apply kiya hai, lekin thoda sa main aur apply कर लेती हूँ. माई लिप्स लुक रियली नाइस एंड जूसी. बहुत ही अच्छा शाइन देता है ये ग्लॉस एंड आप इसे किसी भी लिप लाइनर के साथ पेयर कर सकते हैं. ये सारे स्किन टोन्स के लिए वर्क करता है बिकॉज इट्स अ यूनिवर्सल शेड. तो आई लव दिस ग्लॉस बॉम एंड इट इज नॉट स्टिकी. सच लवली टेक्स्चर एंड I am buying it again. अब बात करते हैं लिप लाइनर की. ये जो लिप लाइनर है, मैंने बहुत सारे लिप लाइनर्स यूज किए हैं. This is a stunning, a beautiful pink lip liner. And वो है काइली का पोजी के. This is such a beautiful pink color, guys. Like I absolutely love this pink. This one works across all skin tones. It applies evenly, smoothly. It's a long wearing lip liner. And या अब बुलेट लिपस्टिक में जो मेरा सबसे फेवरेट लिपस्टिक है वो है कलरबार के सिंफुल मैट लिपस्टिक्स. लेकिन उसमें से जो ये शेड है कॉर्सेट, इट्स माय एब्सोल्यूट फेवरेट. आई हैव यूज्ड दिस वन सो मच. मैंने रिव्यू किया है, आप जाके देख सकते हैं वीडियो. आई लव लव दिस लिपस्टिक अ लॉट. इट्स अ ब्यूटिफुल न्यूट कलर फॉर माई स्किन टोन. ग्रेट फॉर्मूला, वेरी पिगमेंटेड, वेरी स्मूथ, वेरी कम्फर्टेबल टू वेयर. जो एक ब्रांड के बारे में मुझे आपसे बात करनी है वो है जेफरी स्टार के लिक्विड लिपस्टिक्स. आई लव जेफरी स्टार के लिक्विड लिपस्टिक्स. ओके, सच ग्रेट फार्मूला. मेरे और भी फेवरेट्स है एनास्टासिया के लिक्विड लिपस्टिक्स, देन रोज ऑफ कलर के लिक्विड लिपस्टिक्स. आई लव ऑल दीज लिक्विड लिपस्टिक्स. और भी मेरे पास शेड्स है जेफरी स्टार के, लेकिन जो मेरे सबसे फेवरेट कलर्स है और मैंने सबसे ज़्यादा जो यूज़ किए हैं वो है जेमिनाई, Thick as Thieves and Calabasas. Okay, so if you guys don't know, I'm a big fan of red liquid lipsticks. Like I want to have like jitne bhi brands hain un sare brands mein se ek ek liquid lipstick ko collect karna, like mera aise hota na shauk hai. So mujhe Jeffree Star ki ye jo liquid lipstick hai Red Drum, there is something about this color, I don't know what. Obviously it's a red color, bahut sare reds apne market mein dekhe, but there is something about this red color. और इस रेड कलर को मैंने काफ़ी यूज़ किया है एंड आई पर्सनली फील कि दिस वन लुक्स रियली गुड ऑन माई स्किन टोन. सो एब्सोल्युटली लव दिस रेड कलर. देन द अदर रेड कलर आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट इज दिस वन विच इज़ फ्रॉम नार्स एंड इट्स कॉल्ड डोंट स्टॉप. अगेन अ स्टनिंग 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 रेड कलर. अगेन आई फील जैसे मैंने आपको कहा कि जेफरी स्टार की जो लिक्विड लिपस्टिक है कुछ तो है उस कलर में, वैसे ही ये जो डोंट स्टॉप है इस रेड के बारे में भी कुछ एक अलग बात है जो मुझे लगता है बहुत ही सुंदर कलर है. सो ये है जेफरी स्टार का रेड ड्रम एंड दिस इज नार्स का डोंट स्टॉप. आई लव कलरपॉप्स ब्लॉटेड लिप. इट इज वन लिपस्टिक, अगर मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ओके आई गो फॉर दिस वन, बिलीव मी. सो ये है उनका स्लीपी आइज शेड. इट्स अ रीपर्चेस. इसके पहले जैसे मैं आपको अगर बताऊं तो 2020 के स्टार्टिंग में हमने लिटरली मेरे पास जो पहले वाला स्लीपी आइज था उससे ख़त्म कर दिया था लिटरली. फिर उनका जो हेलो इफेक्ट है उससे भी मैंने इतना यूज़ किया एंड अनफॉर्चुनेटली आई कैन नॉट फाइंड इट कि मैंने उसे कहाँ रखा है. वो भी ख़त्म ही हो चुका है, लेकिन मैंने इस वीडियो के लिए कहीं तो भी रखा था बट आई कॉन्ट फाइंड इट. जो स्लीपी आइज है और जो हेलो इफेक्ट है, आई लव बोथ दीज शेड. हेलो इफेक्ट भी बहुत अच्छा है बट स्लीपी आइज ज़्यादा फेवरेट है मेरा. सो आई एब्सोल्युटली लव कलरपॉप्स ब्लॉटेड लिप फॉर्मूला बिकॉज इट इज सो कम्फर्टेबल टू वेयर एंड ऑब्वियसली इट्स इट गिव्स यू दैट ब्लॉटेड इफेक्ट, राइट, विच आई लव.
You know, when you don't want like a very strong lip color, you want something that is more subtle and gives you that blotted effect, then this is the one to go for. So we have finally reached towards the end of this video. This video is going to be like 100 years long, I feel. So now, last but not least, I'm going to talk about my favorite setting sprays, okay? So first, I have to talk about this one, which is Morphe's Continuous Setting Mist. I love this mist a lot. A lot. Already मेरे पास एक और bottle है, मैं हमेशा इसका backup रखती हूँ. Because, पहली बात तो ये continuous mist है से. It smells so good. It has a very refreshing scent. It adds such a nice healthy glow to my skin. Whenever I spray this mist, my skin looks really, really nice. कुछ कुछ ऐसे spots नहीं रह जाते. बहुत ही even spray है इस mist ka and my skin looks really nice, healthy, glowy and radiant. And yeah, it melts my makeup into the skin. Ab is spray ke bare mein baat karte hain. Ye hai Skin Genevia ka the makeup finishing spray. Ye bridal wala hai. Now I have used this spray a lot, and this makeup spray will make sure that your makeup will stay for a very long time. Okay, your makeup becomes really long wearing. एंड आपकी जो स्किन है ज़्यादा ऑयली भी नहीं होती है इससे, ठीक है? तो ये ऑयल को भी कुछ हद तक कंट्रोल करता है. इट ब्लेंड्स द मेकअप नाइसली इनटू द स्किन. सो फाइनली दिस वीडियो कम्स टू एन एंड गाइस. गॉड नोज ये वीडियो कितना लंबा होने वाला है. एनीवे, सो दोज आर माय फेवरेट मेकअप प्रोडक्ट्स फॉर द ईयर 2020. एंड आई रियली होप दैट यू एंजॉयड वॉचिंग दिस वीडियो. एंड इफ यू डिड, देन डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, comment, share and subscribe to my channel, and also please hit on that bell icon so you don't miss out on future uploads. And I shall see you guys very soon in my next one. Until next time, keep reviving your own fashion.